हर हर महादेव। आज हम आपके पास ये अड़ूसा औषधि है उनके बारे में बताना चाहते हैं। कितनी पुरानी सर्दी खांसी हो, अस्थमा हो, दम लगता हो, चलते चलते दम लगता हो, फ़ोन में बातें करते करते दम लगता हो, बैठे बैठे कभी दम लगता हो, खड़े होने में तकलीफ होती हो, ऐसे तो ये अड़ूसा के पान भी आप चबा सकते हो। सर्दी खांसी को 2 दिन में रिजल्ट अच्छा लगता है। कफ हो गया हो ज़्यादा तो कफ को भी, खांसी को भी रोकता है। और अस्थमा बहुत पुराना हो इनको भी कंट्रोल करता है। इनको पान, फूल, जड़, फल सुखाकर इनको पाउडर बनाकर इनका काढ़ा आप एक गिलास में थोड़ा बचे उतना काढ़ा तब तक उबालने का, और वो काढ़ा आप सुबह दोपहर को शाम 3 टाइम पी सकते हैं। और अस्थमा की बीमारी भी, दम की बीमारी भी ये ठीक कर सकता है। इसलिए उनका अड़ूसा का उपयोग ऐसे फुलाते आप देख सकते हैं, ये कर सकते हैं। और सर्दी खांसी में तो एक पांद आप खा सकते, आराम से खा सकते, इसमें इतना कड़वा भी नहीं पांद। ठीक है। हर हर महादेव।